अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल कंटेम्प्रेरी कुजीन्स। आज मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही मज़ेदार से स्नैक्स की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। बहुत कम टाइम लगता है इसे बनाने में। आप इसे शाम की चाय के साथ बना सकते हैं, बच्चों को बनाकर दे सकते हैं, उनको लंच बॉक्स में रख के भी दे सकते हैं, या अचानक आपके घर में मेहमान आ जाते हैं तो उनके सामने भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े का ये स्नैक है, बहुत ही लाइट वेट, बिल्कुल भी हैवी नहीं लगता है। और मज़े की बात यह कि घर में इस्तेमाल होने वाले बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार हो जाता है। तो आइए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू और सूजी से तैयार होने वाला ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी स्नैक। इसे बनाने के लिए एक पैन में मैंने कुकिंग ऑयल लिया है 2 टेबलस्पून। ऑयल को मैं थोड़ा सा गर्म होने दूंगी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी हाफ टी स्पून ज़ीरा, क्वार्टर टी स्पून इसमें जाएगा अजवाइन का, 1 टीस्पून इसमें जाएगा फ्रेशली चॉप्ड गार्लिक का। इन तीनों चीज़ों को कुछ सेकंड्स के लिए मैं ऑयल में फ्राई करूंगी। डार्क कलर हमने इसमें नहीं देना है। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी 1.25 कप के बराबर पानी। पानी की मेजरमेंट का आपने बहुत ख्याल रखना है, ज़्यादा पानी इसमें बिल्कुल नहीं जाएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉल्ट हाफ टी स्पून, रेड चिली फ्लेक्स में जाएंगे हाफ टी स्पून, ब्लैक पेपर में ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून, फाइनली चॉप ग्रीन चिली में इसमें ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को थोड़ा मीडियम पे कर देंगे। मैं ये स्नैक थोड़ा चटपटा बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें रेड चिली फ्लेक्स और ग्रीन चिली को ऐड किया। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इन दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं या फिर इनकी क्वान्टिटी कम कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को कुक होने देंगे जब तक इसमें बॉयल ना आने लगे। और जैसे ही इसमें बॉयल आने लगेगा फ्लेम को हम लो पर करेंगे और इसमें मैं ऐड करूँगी सूजी 1 कप। इस सूजी को मैंने छान लिया था। कोशिश करें कि बारीक सूजी इस्तेमाल करें। अगर वो नहीं है तो अवेलेबल सूजी को आप ग्राइंडर में थोड़ा ग्राइंड कर लें, वो बारीक हो जाएगी और फिर उसे इस्तेमाल करें। अब जिसको हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, सूजी को हमने कुक करना है। लो फ्लेम पे हमने इसकी मिक्सिंग करनी है ताकि सूजी अच्छी तरह से कुक हो जाए, उसमें कच्चापन ना रहे। हाई फ्लेम पे सूजी एकदम से थिक हो जाएगी और प्रॉपरली कुक्ड नहीं होगी। ये कुछ टिप्स होती हैं जिन्हें आपको माइंड में रखना पड़ता है। बस ये बहुत अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। आपने कोशिश करनी है इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर ना रहे। बहुत अच्छी तरह से हमने इसे कुक करना है, क्योंकि ज़रा भी इसमें मॉइस्चर रह गया तो जो हमारे स्नैक्स हैं वो टूट सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। बहुत अच्छा ये थिक हो चुका है। अब आप फ्लेम को थोड़ा मीडियम पे करके इसे ड्राई कर सकते हैं। बहुत ही मज़े के ये स्नैक्स बनते हैं। आपने आज तक सूजी से हलवा या और मीठी चीज़ें तैयार की होंगी। अब आप सूजी से ये स्नैक बना के देखें, बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी ये स्नैक बनता है। और आप इसे एक बार खाना स्टार्ट करें तो आपका हाथ नहीं रुकेगा इसे खाने से। और गर्मा गर्म तो ये बहुत ही मज़े के लगते हैं। सूजी हमारी प्रॉपरली कुक हो चुकी है। फ्लेम को मैंने टर्न ऑफ कर दिया है। इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं। इसका प्रॉपरली कूल डाउन होना ज़रूरी है जब तक हम बाकी की तैयारी करते हैं। इस रेसिपी का दूसरा मेन इंग्रेडिएंट है पोटैटो यानी आलू। 4 मीडियम साइज़ के आलू को मैंने बॉईल कर लिया था। अब मैं उसे ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ। बहुत ही मैश्ड और स्मूथ से हमें आलू चाहिए, इसमें बिल्कुल भी गुठली वगैरह नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैं इसे ग्रेट कर रही हूँ। आप चाहें तो सिंपली इसे हाथों से मैश्ड भी कर सकते हैं। अभी आलू काफ़ी गर्म है, इसलिए इनको ग्रेट करने में मुझे थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, लेकिन आपने इनको प्रॉपरली कूल डाउन करना है, थोड़ा ठंडा करना है और फिर इन्हें ग्रेट करना है। पोटैटोज़ को मैंने ग्रेट कर लिया और ये ठंडे भी हो गए हैं। बड़ा अच्छा सा इसका अमेज़ा तैयार हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉल्ट हाफ टी स्पून, और अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। चाट मसाला इसमें जाएगा हाफ टी स्पून। बारीक कटा हुआ हरा धनिया मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 टेबलस्पून। 1 टेबलस्पून इसमें जाएगा स्प्रिंग अनियन का। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी सूजी का अमेज़ा, जिसे हमने कुक करके रखा हुआ था और ये बहुत अच्छी तरह से ठंडा भी हो चुका है। तो सारा जो अमेज़ा है मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब अपने हाथों से इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। जिस तरह आप आटा गूंदते हैं इस तरह से आपने इसे गूंद लेना है। और एक बहुत ही स्मूथ सी आपने इसकी डो तैयार करनी है। समटाइम ऐसा होता है कि जो पोटैटोज़ होते हैं बहुत ज़्यादा स्टिकी होते हैं, तो आप इसमें तकरीबन 1 से 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं, ताकि एक परफेक्ट डो आपकी रेडी हो सके और उससे आपको शेप देना आसान हो। तो बस जी बहुत अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड नहीं किया था। उसके बगैर ही आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त से इसकी डो तैयार हो गई है। बहुत ही ये स्मूथ है। अब मैं इस डो को 4 पार्ट में डिवाइड करूँगी और इसको शेप दूँगी। कटिंग बोर्ड पे मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर स्प्रिंकल किया है। मैं इस पे डो का एक पार्ट रखूँगी इस तरह से। अब हाथों की मदद से इस तरह इसे मैं रोल करूँगी। डो बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही स्मूथ है, तो ईज़िली आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। मैं बाइट साइज़ में पिलो शेप के स्नैक्स रेडी कर रही हूँ। आपको जो शेप पसंद हो आप वो दे सकते हैं। स्मॉल साइज़ की शेप से तो बच्चे बहुत अट्रैक्ट होते हैं, दूसरा इसे खाना भी बहुत आसान होता है। तो बस जिसको मैंने इस तरह से रोल कर लिया है।
अब मैं इसको 2 पार्ट में डिवाइड कर दूँगी ताकि ईज़िली मैं इसे कट कर सकूँ। ये देखिए इस तरह से मैं रख दूँगी। थोड़ा सा मैंने इसको फ्लैट भी कर लिया ऊपर से ताकि एक पिलो की शेप आ सके। अब मैं नाइफ़ से इसके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। बहुत इजीली कट हो जाएगा। अगर थोड़ा स्टिकी लग रहा है तो आप नाइफ़ पे थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने कट कर लिया। अब हाथों से आप इसको इस तरह से शेप दे लेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनाने में, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाते हैं। देखने में आपको लग रहा होगा शायद ज़्यादा टाइम लगे, लेकिन ये इतनी स्मूथ और सॉफ्ट डो है कि बहुत जल्दी ये बनकर तैयार हो जाते हैं। जल्दी जल्दी मैं इनको शेप दे लेती हूँ और बाकी की डो से भी स्नैक्स रेडी कर लेती हूँ और फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। 12 से 15 मिनट में इन तमाम स्नैक्स को मैंने शेप दे ली थी और आप देख सकते हैं 1 कप सूजी से कितने ज़्यादा स्नैक्स हमारे बनकर तैयार हुए हैं। अब इन पे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर स्प्रिंकल करके इसे जिप लॉक बैग में रख के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। जब आपको ज़रूरत हो तब इसे फ्राई करें, लेकिन मैं इन्हें अभी फ्राई करूँगी। उसके लिए मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। सूजी और आलू को ये स्नैक्स डीप फ्राई होते हैं, इसलिए हमें ज़्यादा क्वान्टिटी में कुकिंग ऑयल चाहिए और ऑयल को हमने बहुत अच्छी तरह से गर्म करना है। इसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए। एक स्नैक डाल के मैं इसका टेम्परेचर चेक करती हूँ। अभी इसे मज़ीद गर्म करने की ज़रूरत है, थोड़ा और इसे गर्म करते हैं। अब ऑयल काफ़ी गर्म हो चुका है तो स्नैक्स को 1 बाय 1 मैं इसमें डाल रही हूँ फ्राइंग के लिए। ऑयल का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है। फ्लेम को आपने मीडियम टू हाई पे रखना है और पैन के साइज़ के हिसाब से अपने स्नैक्स को इसमें डालना है। बहुत ज़्यादा इसे क्राउडेड नहीं कर देना वरना इनकी शेप ख़राब हो सकती है। और आपने इसे अब बिल्कुल टच नहीं करना है। 1 मिनट तक आपने इसी तरह से इसे फ्राई होने देना है। सूजी और आलू दोनों ही कुकड हैं, इसलिए अंदर से इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हमने इस पर कलर ही देना है। जब ये स्नैक थोड़े कुक हो जाएंगे तो खुद ही ऑयल के ऊपर आ जाएंगे, तब आपने इसे टच करना है। ये देखें अभी इन पे लाइट सा गोल्डन कलर आ गया है, लेकिन हमें इस पर थोड़ा सा डार्क गोल्डन कलर चाहिए, इसलिए इसे मज़ीद हम फ्राई होने देंगे 1 मिनट के लिए। इस पर थोड़ा कॉर्नफ्लोर भी लगा हुआ और ये सूजी से बने, इसलिए थोड़ा टाइम लगता है इस पर कलर आने में। चूँकि इसमें हमने आलू को भी ऐड किया है तो आलू लो टेम्परेचर पर फैलता है, इसलिए मैं इसे हाई टेम्परेचर पे फ्राई कर रही हूँ। फ्लेम को मैंने अभी भी मीडियम टू हाई पे रखा हुआ है और आप देख सकते हैं इनकी शेप ख़राब नहीं हुई है, परफेक्ट शेप में ये फ्राई हो रहे हैं। ना इनमें से कोई टूटा है, ना ही आपका ऑयल ख़राब हुआ है और ऑयल की क्वांटिटी पे आप देख सकते हैं उतनी की उतनी है, ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है इसको फ्राई करने में। तो बस जी अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। हमने कितना खूबसूरत इस पर गोल्डन कलर आ गया है। अब मैं इन्हें किचन टावल पर निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं कितने ये क्रिस्पी और मज़े के लग रहे हैं और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इनको फ्राई करने की। बस इसी तरह से मैं सारे स्नैक्स फ्राई कर लेती हूँ और फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। सूजी और आलू के बहुत कम मसाला जात से बनने वाले ये बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी स्नैक्स हमारे फ्राई हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कितने ये यमी लग रहे हैं। मैं इन्हें यहाँ सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। आप अपने किसी भी फेवरेट सॉस के साथ इसे खा सकते हैं। सबके साथ ये बहुत ही मज़े के लगेंगे। और अब मैं आपको टेस्ट करके भी बताऊँगी कि ये कैसे बने। ये देखें जी कितने ज़्यादा ये क्रिस्पी हैं और देखें बिल्कुल भी इसमें ऑयल नहीं है, बहुत ही क्रिस्पी और मज़े के हैं। तो जी केचप के साथ मैं इसे ट्राई करने लगी हूँ और आप यकीन करें बहुत ही यमी है, बहुत मज़े का है। हल्की फुल्की भूख में इस तरह के स्नैक्स बहुत अच्छे लगते हैं। आप अपने बच्चों को बना कर दें, शाम की चाय के साथ इसे एंजॉय करें। अचानक आपके घर में मेहमान आ जाते हैं, उनको आप बना कर दे सकते हैं। कम बजट में बहुत ही आसानी से बनने वाले स्नैक्स हैं। मैं अपनी ये स्नैक्स एंजॉय करती हूँ, तब तक आप इसे बनाने की तैयारी करें और जाने से पहले वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।